ये देखिए, ये अंदर ही आ जाते हैं जब इनको लगता है कि लेट हो गई चावल वावल देने में, तो अंदर पहुंच जाते हैं बाहर। और कभी पीछे साइड से, ये देखिए अंदर ही आए हैं। डेली यहीं पर घूमते हैं, आते हैं, तो मैं इनको डेली चावल देती हूँ, तो ये हमेशा अंदर ही आ जाते हैं। आज पता नहीं ये क्यों नहीं खा रही वहाँ पर, और अंदर आई थी। सारे कमरों में घूमूंगी, ये अब यहाँ पहुँच गई है। ये देखिए, यहाँ पीछे मैं दाने रखती हूँ इनके लिए, तो ये डेली आ जाते हैं यहाँ पर। और आज पता नहीं इनको आगे के रास्ते से आए हैं, ये सामने वाले गेट से।